हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो भाई आज हम बात करेंगे 12 प्रो के बारे में। कुछ लोगों के 12 प्रो में प्रॉब्लम आ रही होगी इसकी स्पीकर की, कि इसका स्पीकर ऊपर चल नहीं रहा है। तो ये अपडेट के बाद से हुआ है, अपडेट से पहले हुआ है। और एप्पल वालों ने मुझसे क्या बोला है, ये वारंटी आउट फोन है लेकिन आप उसको फ्री में सही करवा सकते हैं। चला के दिखाता हूँ उसको, स्पीकर आपको दिखाता हूँ। नीचे आवाज आ रही, ऊपर नहीं आ रही सॉन्ग में, और ना इसकी कॉलिंग में आवाज आ रही है। चलो मैं दिखाता हूँ पहले चला के इसको भी। मैं दे सकते हैं साउंड दिखाता हूँ आपको चला के भी। ये फुल साउंड है, देखो फोन की। अब आप देखेंगे खाली इसमें से आवाज आ रही है। खाली यहाँ से आवाज आ रही है, देख सकते हैं। और यहाँ से देखो कुछ नहीं आ रहा है। इसकी वजह से स्टीरियो साउंड है, जब भी इसमें एक तरह से आवाज आ रही है नीचे से, वो भी कम आ रही है। देखो आप, मैं आपको ये चीज़ दिखाता हूँ। और ये सही है, मेरा फ़ोन अभी 3 साल हो गया फ़ोन को। तो सेटिंग लगा दिखाता हूँ। अपडेट आप कहेंगे कि इसमें लेटेस्ट कौन सा चल रहा है। तो भाई इसमें iOS दे सकते हैं आप, 17.5.1 है। और ये पूरा लिखा आता है कि इसमें क्या क्या फिक्सेस हुए अभी, ठीक है। और बैटरी सर्विस हो गई, मैं बता दूँ कि 3 साल हुए इस फ़ोन को, अभी 3 साल 2 महीने। बैटरी 17 में अभी सर्विस पे आई है तो कुछ दिनों पहले। भाई आपको बताता हूँ कि इस फ़ोन को 3 साल हो चुके हैं अभी। तो हमारे यहाँ एक सर्विस सेंटर है एप्पल का, वेगस मॉल सेक्टर 14 में, फ्यूचर वर्ल्ड नाम से। जैसे उसमें सेंटर में मैं गया तो उन्होंने मेरे को बताया कि आपका फ़ोन फ्री में एलिजिबल होता है। एप्पल के 12 और 12 प्रो सीरीज जो फ़ोन है ना, उसमें आपको ये माइक नहीं चल रही है, मतलब स्लो आवाज़ है, तो आप क्लेम नहीं कर सकते। अगर बिल्कुल डेड हो गया, बंद हो गया चलना, कि आपकी आवाज़ ही नहीं आ रही, बिल्कुल कुछ भी नहीं आ रहा, तो एप्पल का एक प्रोग्राम था। तो आपको मैं दिखाऊंगा वो मैसेज में, उन्होंने मेरे को एप्पल वालों ने मैं बात करी, बताता हूँ क्या बात हुई मेरी उनसे। पहले सर्विस सेंटर की बात बताता हूँ आपको। तो उन्होंने बोला कि एलिजिबल होता है 3 साल के अंदर अंदर। ये मेरे को कॉल बताया गया है एप्पल की तरफ से। तो मैं गया, मुझे पता नहीं था कि 3 साल या 3 साल से ऊपर। तो वो उन्होंने चेक करा डिवाइस, तो वाटर पहले चेक करते कि वाटर का रेसिस्टेंट डिवाइस है, लेकिन वाटर चेक करते कि इसमें है, गया या नहीं गया। तो उन्होंने चेक करा, उन्होंने बोला कि आपका डिवाइस एलिजिबल नहीं है उस प्रोग्राम के अंदर। क्योंकि एप्पल ने जो प्रोग्राम निकाला था ना, वो 1.5 से 2 साल पहले निकाला था, और अब तक वो वैलिड है। क्योंकि एप्पल के 12 और 12 प्रो सीरीज में एक बग आ गया था अपडेट के थ्रू, जब से स्पीकर डेड होने स्टार्ट हो गए थे। अब जैसे हम गए, हमारा एलिजिबल नहीं था, उन्होंने बोला कि आपको सर एक काम करते हैं, आपने एप्पल से बात करना, वो हमसे फोटो मांगेंगे कि वाटर प्रूफ सही था नहीं। तो देख सकते हो उन्होंने टेम्पर्ड निकाला मेरा, पूरे फ्रंट से बैक से फोटो खींची, और बोला ना एप्पल बात करो, एप्पल के कस्टमर सपोर्ट पे, वो बताएंगे। तो भाई सपोर्ट पे बात करी, सपोर्ट पे मेरी कम से कम आधे से 1 घंटा बात हुई। वो बता रहे हैं कि सर ऐसा कुछ नहीं है कि एप्पल वाला उनको मेल भेजेगा, वो आपको कैश बस हटा रहे थे, भगा रहे थे। हम बताते इस प्रोग्राम के उसमें होता है 3 साल वैलिड। जैसे मेरा यूएस से मॉडल है, तो उन्होंने बोला कि देखो आप देख सकते हैं एमएम चिप है यहाँ पे। उन्होंने बोला कि आपका यूएस से इंडियन है ओवर वाले, आपको फोन इंटरनेशनल है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, किसी भी कंट्री का हो तो सर्विस देने से मना नहीं कर सकते। लेकिन इस फोन को मैंने ऐसे ईएमआई नंबर बताया अपना इसमें, और सीरियल नंबर उनको, तो उन्होंने बोला इनको 3 साल से ऊपर हो गया। परचेज डेट तो डेट दिखा नहीं रहा है, लेकिन आपको 3 साल से ऊपर हो गया इसको। तो इसका ऐसा सोल्यूशन कुछ नहीं है। आपके फोन को 3 साल से नीचे होता है तो एप्पल इसका फ्री ऑफ कॉस्ट। इसमें क्या होता है, स्पीकर ना डिस्प्ले के अंदर अटैच होता है पूरा। तो एप्पल वाले बोले हम स्पीकर चेंज नहीं करेंगे इसका। तो भाई एप्पल वाले बोले कि आपका स्पीकर चेंज नहीं करेंगे, पूरी डिस्प्ले चेंज करेंगे फ्रंट पैनल। और उसकी कॉस्ट है 27,200 रुपये इंक्लूसिव टैक्स। और आपका फोन 3 दिन में मिलेगा आपको, क्योंकि बैंगलोर जाके होता है कई सेंटर में, कई सेंटर हैंड टू हैंड पे होता है, लेकिन यहाँ पे फ्यूचर वर्ल्ड में बैंगलोर जाएगा फोन इसके लिए। तो उन्होंने बोला सर किसी के भी, वैसे में एक दोस्त का 12 कैसे हुआ था, हम गए थे प्रोग्राम में, तो उसका फ्री कर दिया था। फ्री में वो देखते हैं सिर्फ आपका वाटर डैमेज नहीं होना चाहिए, आपका फोन सबमिट करते हैं, आपका फोन 3 साल से कम होना चाहिए। फ्री सर्विस है, आपका ना कोई सर्विस चार्ज लगेगा, ना आपका कोई टैक्स लगेगा, ना आपको कुछ नहीं देना, फ्री ऑफ कॉस्ट एप्पल के थ्रू, एप्पल की वजह से। और एप्पल जब उसको फ्री ऑफ कॉस्ट करते हैं उसमें 3 महीने वारंटी भी देती है आपकी डिस्प्ले की भी। और एप्पल वाले ने मुझे बोला कि 3 साल हो गए तो आपका कोई सोल्यूशन नहीं है। तो भाई इसको, जैसे ये 12 प्रो है, मैं तो अपने बाहर से कराऊंगा, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो प्रॉब्लम आती है वो तब भी बाहर से करा लेते हैं, उनको पता नहीं है कि भाई 1 साल हो गया है एप्पल वारंटी नहीं देता। एप्पल के सपोर्ट ने मेरे को वो लिंक भेजा मेरे पर्सनल मोबाइल पे। उन्होंने बोला कि सर हम कोशिश करते हैं अपने जनरल मैनेजर से बात करके हो जाए तो, लेकिन लास्ट में उन्होंने मना कर दिया कि 3 ईयर्स से ऊपर हो गया। तो एप्पल अपने टर्म्स एंड कंडीशन सबके लिए सेम रखता है। और जो मेरे को सर्विस सेंटर वाले बोला था कि एप्पल वाले मेल से कर देते हैं, वो भाई सरासर गलत बात है, वो अपना पीछे छुड़ा रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं, कि कस्टमर जाके यहाँ लड़ाई कर सकता है कि बोलेगा कि आपने इसका कर दिया, उसने कर दिया, तो वो एक्सप्लेनेशन नहीं देते आपको कि आपके फोन में कैसा हुआ, क्या हुआ। लेकिन भाई किसी का भी 12 प्रो ऐसा खराब हो गया और 3 साल आपके फोन को नहीं हुए, तो एप्पल के आप किसी भी ऑथराइज सेंटर में जाना, आप एप्पल का वो पढ़ाना, सीधा लिंक मैं आपको दे देता हूँ, और आप सीधा कम्युनिटी पढ़ना, उसमें लिखा हुआ है कि टर्म्स एंड कंडीशन एप्पल का भी जो एलिजिबिलिटी है फोन में, वो चल रहा है अभी भी प्रोसेस,
12 और 12 प्रो के लिए सिर्फ। और आप ये सोचेंगे भाई बैटरी सर्विस है मेरे फ़ोन की तो बैटरी चेंज नहीं भाई, सिर्फ डिस्प्ले चेंज करेंगे। आपका हार्डवेयर कोई इशू हुआ तो वो चेंज नहीं करेंगे। आपके डिस्प्ले और माइक का जो डिस्प्ले में कोई इशू है जब भी आपका नहीं करेंगे। ओनली आपके स्पीकर में इशू है तभी आपकी डिस्प्ले चेंज होगी, क्योंकि उसमें अटैच होती है। और आपके जिसमें स्क्रैच है तो वो कह रहे थे स्क्रैच से कोई प्रॉब्लम नहीं होती, डैमेज नहीं होना चाहिए। तो भाई मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप किसी के पास 12 और 12 प्रो हो, किसी भी मॉडल का हो, किसी भी देश का हो, रिफर्बिश फोन भी बता देता हूँ आपको, ऑथराइज रिफर्बिश फोन होते हैं, उसमें भी ये दिक्कत आती है, उन्होंने बताया था मेरे को। और वो भी 3 ईयर की वारंटी तक वैलिड रहता है, उसमें स्पीकर में इशू आता है तो। लेकिन एप्पल ऑथराइज उससे होना चाहिए, वो कैसे किसी से नहीं होना चाहिए। तो भाई आपके किसी के 12 और 12 प्रो में इशू आ रहा है ये, तो आप जाके सीधा दिखाइए सर्विस सेंटर, आपका फ्री ऑफ कॉस्ट 3 डेज के अंदर फोन मिलेगा। डिस्प्ले भी चेंज होगी आपकी, और उसमें आपने नोटिफिकेशन आएगा आपके इसमें, और आपको उसमें एक नोटिफिकेशन आएगा कि आपका जेन्युइन पार्ट करके कि आपने डिस्प्ले चेंज हुई। तो आपका जो iOS 17 में आया था उसमें ना आपको नोटिफिकेशन आता था आपका कि जेन्युइन पार्ट है या अननोन पार्ट, मतलब आपका डिस्प्ले ओरिजिनल भी हो सकता है लेकिन अननोन मतलब एप्पल उसको कुछ ऑथराइज नहीं कर रखा है, और जेन्युइन मतलब एप्पल के उस ऑथराइज सर्विस सेंटर से लगा हुआ है पार्ट इसका। तो भाई आप ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें। अब मिलते हैं आपको ऐसी नेक्स्ट वीडियो में।